वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, दिस इज़ हशाम रईस। देखो यार, आज हम लोग आए हुए हैं सादी कैटल फार्म में और माशाल्लाह एक से बढ़कर एक इनके पास जानवर हैं। यहाँ पर खूबसूरत जानवर हैं। उनकी आज हम लोग कैटवॉक देखेंगे और उनके मालिक से बात करेंगे कि उनके पास जानवर कहाँ से आया है और उसकी खिलाई पिलाई क्या करते हैं इस जानवर की। तो आज इस कैटल को हम लोग कवर करेंगे और इस कैटल के बारे में बताएंगे। और माशाल्लाह अच्छा जानवर है, मुनासिब रेट पे जानवर है। रेट तो वैसे ऑलरेडी हर जगह बढ़े हुए हैं, बट आज आप लोग देखेंगे तो एक मुनासिब रेट आपको नज़र आएंगे। आपको अलग अलग किस्म के जानवर नज़र आएंगे। ऑस्ट्रेलियन जानवर नज़र आएगा, सिब्बी जानवर नज़र आएगा, छोटे कद का जानवर नज़र आएगा। तो ये सारे जानवर आज हम लोगों को नज़र आएंगे और उम्मीद करते हैं इनके ऑनर से मिलवाएंगे तो इंशाल्लाह वो आपको बाकी और अच्छा समझा देंगे कि इस कैटल में कौन कौन से जानवर हैं। तो आई होप कि आप लोगों को पसंद आएगी ये वीडियो और इस कैटल के जानवर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सादी है और मेरा कैटल फार्म का नाम भी सादी कैटल फार्म है। और मेरे पास बहुत सारे जानवर हैं जिसमें मेरे पास नाम रखे हुए हैं। गुलाबो है, चीता है और कजला है और मुख्तलिफ जानवर हैं जो आप देखना चाहेंगे और मैं आपको दिखाऊंगा। और उसके बाद जो है उनका वज़न और वो क्या खाते हैं और कैसे जानवर हैं वो फिर आप लोग खुद देखेंगे जानवरों को और उसके बाद फैसला करेंगे कि ये जानवर कितने का होना चाहिए और कितने का लोग खरीद सकते हैं। ये सारी चीज़ें। तो चले मैं आपको ये जानवर दिखाता हूँ। चोलिस्तानी जानवर कजला कहलाता है, इसका नाम है कजला और कहलाता भी कजला ही है। कजला इसलिए कहलाता है कि इसकी नाक, इसकी आँखें और उसके कान, ये कजला बहरहाल ये बना हुआ है। 3 साल इसको फैला हुआ है, 3 साल की फीड है इसकी। खुराक के अंदर ये है कि ये मकई, गंदम और मकई पे ये पला हुआ है और दूध के ऊपर इसकी फीड है। दूध और मकई, दलिया और आटा। और तो ये लगभग खाता है, पीता है, मतलब खाता नहीं है, पीता है। और ये इस तरह के और जानवर हैं जो मौजूद हैं। तो सादी भाई, मुझे आप ये बात बताएं, इसकी आप डिमांड क्या कर रहे हैं तो ताकि हम अपनी ऑडियंस को बता सकें इसके बारे में। डिमांड मुख्तलिफ, यहाँ पर कोई 20 मांगता है। अच्छे फॉर्म बड़े बड़े जितने फॉर्म वाले हैं, कोई 25 मांगेंगे, कोई 20 जानवर के। मगर मैं जो इस जानवर को फाइनल करूँगा इसको 13 लाख में 13 लाख रुपये में सेल करूँगा। 13 लाख रुपये में ये दे देंगे ऑडियंस से। आप इसका वज़न जो है वो, गोश्त का वज़न जो है वो इसका 16-18 मन है। 16-18 लाइव लेंगे, अगर पूरा लेंगे तो ये इस वक्त कोई 32-35 मन पे खड़ा था। ये तो तकरीबन ये 32-35 मतलब 35 मन का इनके पास ये जानवर लाइव खड़ा हुआ है। 18 मन का गोश्त है। 18 मन ये गोश्त है। ये सही है, गोश्त का ये बता रहा हूँ मैं आपको जो है ना, सही है। उसके बाद जो है ना ये तकरीबन ये है 13 लाख रुपए तक का इनके फाइनल, बिल्कुल फाइनल रेट दे देंगे। अब वो डिपेंड करता है जो है ना आपके ऊपर कि ऑडियंस है इसके अंदर जो है ना देखे। ये चीता कहलाता है। इसका शेड जो है चीते की तरह धारियाँ इसके ऊपर और वेट जो है इसका तकरीबन कोई वज़न जो है 16 मन जानवर है ये गोश्त में। और वैसे तो लाइव अगर लेंगे तो बहुत बड़ा है, वज़न ज़्यादा आएगा, कोई 30 मन के करीब आएगा। ये वाला गुलाबो कहलाता है हमारा और फेसबुक पे भी मौजूद है। खूबसूरत बच्चा है माशाल्लाह से। और इसका वज़न जो है वो तकरीबन 14 मन है गोश्त का। सही है। और खुराक वही है इसकी, जो फीड है वो गंदम और मकई। सादी कैटल में एक के बाद एक जानवर दिखा रहे हैं लोग। बड़े मज़ेदार जानवर है माशाल्लाह, खूबसूरत जानवर है। अभी एक छोटू करके कुछ नाम आ रहा है, क्या नाम था इसका? छोटू नबलू खान नाम है भाई माशाल्लाह छोटे जानवर का। और जितना छोटू है उतना मचलने वाला जानवर है ये माशाल्लाह। तो छोटे से हाइट पे हो जाएगा, आपको नीचे बैठना पड़ेगा इसके लिए। अच्छा, इसके लिए नीचे बैठना पड़ेगा। तो आप जरा साथ आएँ, बताएं हाइट कितनी आ रही है इसकी माशाल्लाह? हाइट मेरे पास बैठने के बाद ये नबलू खान है, मतलब छोटी नस्ल का जानवर है। छोटी नस्ल का है, उसकी डिमांड है, लोग पसंद करते हैं। खूबसूरत है, मासूम है। ये आप लोगों को इसके रेट अभी पूछते हैं, इसके रेट हैं क्या? थोड़ा सा मचलने वाला जानवर है पर छोटा जानवर है, बहुत लोग पसंद करते हैं इस जानवर को। तो हम ज़रा रेट लेते हैं, रेट इसके हैं क्या? तो इसकी माशाल्लाह इतना खूबसूरत जानवर है, छोटा जानवर है, लोग इतने पसंद करते हैं जिस तरह आप बता रहे हैं। तो माशाल्लाह क्या इसके मांग रहे हैं? इसके 250 मांग रहे हैं, 2.5 लाख रुपये। मगर इसी रकम के अंदर इससे 3 गुना बड़ा जानवर में से। अच्छा। मगर इसकी डिमांड है, लोग पसंद करते हैं, तो इसको मेहनत करनी पड़ती है इसको बनाने के लिए। सही है। डिस्क्लेमर अगर कोई कहे 2.5 लाख रुपये के, इससे 3 गुना वजन मिल सकता है। 2.5 लाख। अच्छा, 2.5 लाख मतलब फाइनल है या कुछ कमी पेशी हो जाएगी? फाइनल है। मतलब फिर भी थोड़ी बहुत अगर कोई आएगा तो इंशाल्लाह कमी पेशी हो जाएगी। वो तो नसीब के ऊपर है। माशाल्लाह जो है ना आपको नज़र आएगा ये जानवर। क्या नाम था? बबलू नबलू खान। छोटा यार ये तो मतलब माशाल्लाह छोटा जानवर जितना होता है ना उतना लोगों की पसंद में होता है। तो माशाल्लाह जानवर आप देखो, ये चीज़ लेकिन जो शौक रखते हैं ना, ये बात आ जाती है सारी शौक की। तो भाई छोटा जानवर तो हमेशा से अच्छा लगता है, क्यूट लगता है। तो माशाल्लाह इसके बाद अब देखते हैं दूसरा जानवर। पर ये जो है ना वन ऑफ द बेस्ट हो गया है।
तो ये वाले माशाल्लाह कौन से जानवर हैं, उनके नाम क्या है? ये अबलग कहलाते हैं। नाम तो इनके नाम पे शो नहीं है, मगर ये अबलग कहलाते हैं। लाल है, काला, लाल अबलग है, काला अबलग है। सही है माशाल्लाह, दोनों ऊंचे ऊंचे जानवर हैं भाई ये। जैसे ये खड़ा हुआ है, इसका देखिए, ये इसका कद है और ये जानवर का कद है माशाल्लाह। ये दोनों जानवर अपनी हमारी हाइट से भी ऊँचे हैं। जो हमारी 6 फीट की हाइट होती है, 5, 8 की, 5, 9 की, तो ये इनसे भी ऊँचे हैं। तो एक दफ़ा आप फिर से नाम बताएंगे सर अपने कैटल का? सादी फार्म। अच्छा, ये ब्लॉक नंबर 5 है, VIP ब्लॉक कहलाता है। मगर जानवर हमारे पास VIP तो नहीं है, VIP मगर जैसे भी हैं आप लोग देखें और उसके बाद फिर फैसला करें। मगर ये कि अब आप जो देखना चाहते हैं तो इस ब्लॉक पे आएँ, आपको लोकेशन आपको मिल जाएगी। मेरा नंबर है 03018282 और अगर आप कॉल करेंगे तो मैं आपको लोकेशन भेज दूँगा। तो आपको ये जानवर जो आपने अभी फेसबुक पे देख रहे हैं ये आपको लाइव देखने को मिल जाएंगे अगर आप मंडी आएँ तो। और बाकी ये कि जानवरों की जो कंडीशन है, जो चीज़ें हैं, वो आपके सबके सामने उस वक्त समझ में आएंगी जब आप यहाँ मौजूद होंगे। जानवर क्यों महंगे होते हैं उसकी भी वजह है, पूरी एक मंडी है, इसके बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं, खर्चे बहुत ज़्यादा हैं। अब लोगों को समझ में नहीं आता कि इतने महंगे जानवर क्यों आते हैं कि 10 लाख, 8 लाख या 12 लाख रुपए या 4 लाख रुपए क्यों मांगे जाते हैं। तो जिस जगह पर खड़ा हुआ हूँ ये 40/80 की जगह है और इस वक्त ये 2,50,000 रुपीज़ पे किया हुआ है सिर्फ इस ज़मीन की जिस पे खड़े हुए हैं। फिर पानी आप खरीदेंगे तो 4,000 रुपये का पानी है और फिर भूसा लेंगे तो मार्केट में अगर 400 मिलता है तो यहाँ 1200 रुपये मन है। तो इतने सारे खर्चे हो जाते हैं, ये सब कराची वालों के ऊपर ही जाते हैं। ये हम अपनी जेब से तो नहीं दे सकते। जानवर देंगे तो इसके ऊपर जो खर्चा आएंगे, अगर हम अपने गांव में पालते हैं तो ये जानवर खर्चा 1,000 रुपये पर डे। जब हम इसको यहाँ मंडी पे लेके आते हैं ये 4,000 पर डे पे आ जाता है, 5,000 पर डे पे आ जाता है। तो अगर इसको 1 महीना हम यहाँ रखें और रखने के बाद उसको हम महीने को कैलकुलेट करें तो 1.5 लाख तुमने यहाँ खर्च कर दिया इसके ऊपर। तो 1,50,000 खर्च करेंगे तो कॉस्ट अगर 4 लाख है तो वैसे ही 5.5 हो जाएगी। तो ये लोग कराची वाले इस बात को समझ नहीं पाते। आएँ, आके पालें, खुद खड़े हों, रोज़ का 1 दिन का खर्चा देख लें तो सबको अंदाजा होगा कि जानवर क्यों महंगे। 1 लाख वाला जानवर जो है वो पहुँच जाता है 2 लाख के ऊपर, 4 लाख वाला होता है वो 5.5, 5-6 पे चला जाता है जाके। तो ये सारी चीज़ें तो कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाती है लोगों की जब समझ पाएँ। बहुत मुश्किल काम है, आसान काम नहीं है, हर आदमी कर भी नहीं सकता। ये नहीं लोगों की हिम्मत है जो करते हैं, मगर ये कि उसके बाद जो फैसला करते हैं लोग आके यहाँ पर, ये भी गलत है कि यार ये महंगा क्यों है। या तो इस जगह को फ्री किया जाए गवर्नमेंट से। हम लोग तो रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं भाई इसके ऊपर तो सपोर्ट की जाए कि पानी फ्री हो, इनके खड़ा होना फ्री हो। यहाँ तो गवर्नमेंट भी खा रही है मगर इस जगह तो फ्री होना चाहिए। यहाँ पर सपोर्ट करे गवर्नमेंट कि पानी दे, इनके लिए सहूलतें दे, इनकी लाइट दे। अब एक बल्ब जो लगा हुआ है ये इस वक्त एक बल्ब जो है ये पर डे 100 रुपीज़ के ऊपर है। आपने 10 बल्ब लगाए तो 1,000 रुपये आपको देने हैं बल्ब पे। तो ये तो कोई अफोर्ड नहीं कर सकता खाली, तो ये कॉस्ट जाती है इसके ऊपर और ये पे करते हैं कराची वाले जो इसको खरीद रहे होते हैं। ये तो खरीदना ही बंद कर दें भाई, तो ये बाई दल ये है खाली, और ख़रीदते हैं। तो ये सिस्टम है जो यहाँ चल रहा है। मुझे सामने आना पड़ा क्योंकि जब मैं वीडियो एडिट कर रहा था तो मैंने जब देखा तो उसमें ये बोला गया कि जिनको अच्छा नहीं लग रहा है और जिनको महंगा लग रहा है ये जानवर तो वो मंडी नहीं आए लेने। तो कोई भी क्रिटिसाइज़ ना करे, उसका सिर्फ़ और सिर्फ कहने का मतलब यही था कि आपको जानवर महंगा लग रहा है तो वो जानवर इसलिए महंगा लग रहा है क्योंकि इनको यहाँ पर आके जितने चार्जेस देने पड़ रहे हैं मंडी वालों को, तो उसकी वजह से। बाकी इंशाल्लाह मैंने एक नेक्स्ट व्लॉग रेडी हो रहा है मेरा, उसमें कंप्लीट डिटेल है कि मंडी वाले कितना पैसा ले रहे हैं व्यापारी से, कितना पैसा ले रहे हैं बाकी सबसे। और उसके बाद मैं आपको एक चीज़ और ऐड कर दूँ, मेरा व्लॉग जो है ना, मैंने बहुत बड़ा व्लॉग बनाना था बट ये जब हम व्लॉग बनाने लगे VIP कैटल्स के पास जब हम खड़े हुए तो इसके बाद सिक्योरिटी आ गई मंडी की। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपके पास जो है ना परमिशन लेटर है। तो मैंने बोला परमिशन लेटर मंडी की व्लॉगिंग की तो फ़र्स्ट टाइम सुन रहे हैं, क्योंकि भाई हम हमेशा से मंडी में व्लॉगिंग करते हुए आए और देखते हुए आए कि यहाँ कुछ ऐसा कुछ सही नहीं होता। तो उन्होंने बोला नहीं, आप मीडिया सेल आए, हम आपसे बात करते हैं। तो हम मीडिया सेल गए तो वहाँ जाके पता चला कि आपको परमिशन लेनी पड़ेगी व्लॉगिंग के लिए। तो और उसके बाद जब सेकंड बात करी तो देखा उन्होंने चैनल, तो कहते हैं हमारी सिर्फ पॉजिटिव चीज़ दिखाएंगे, आप नेगेटिव चीज़ कोई भी नहीं दिखाएंगे। और सारा गेम जो मुझे लग रहा था, तो उसने जब पूछा मेरे से कि आपके सब्सक्राइबर कितने हैं, हम 10 के सब्सक्राइबर को अलाउ करते हैं, तो फिर सारा गेम जो है ना फिर पैसों का आ गया था। तो इसीलिए जो है ना ऐसा नहीं है कि आप व्लॉगिंग नहीं कर सकते, करने वाला तो मोबाइल से करके चले आता है। बस ये कि जब हम DSLR और पूरा इक्विपमेंट्स लेके गए तो जाहिर सी बातें नज़रों में आ गए थोड़ा सा। बट अगर कोई प्रोफेशनल पूरा इक्विपमेंट्स लेके जा रहा है व्लॉगिंग करने के लिए तो बेहतर ये कि मीडिया सेल से कनेक्ट हो जाए और उनसे बात कर ले कि क्या प्रोसेस है, क्या बिल्कुल ही जिस तरह से भी आप व्लॉग बोल सकते हैं। क्योंकि वो बोल रहे हैं बार बार कि भाई हमारी जो है ना ये ड्यू टू कोविड-19 इसकी वजह से
हम जो है ना व्लॉगिंग करने नहीं दे रहे किसी को भी यूट्यूबर्स को, बट जो है ना वो उससे परमिशन लेंगे, NIC की कॉपी लेंगे, लेटर बनवाएंगे, लेटर भी जो है ना वो प्रिंटेड लेटर होगा, उसके बाद जाके वो परमिशन देंगे और फिर उनका जो ख़र्चा पानी है वो आपको पता है वो सारी चीज़ें देनी पड़ेंगी। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपको सारी डिटेल बताऊँगा, मालिक का जितना ख़र्चा होता है वहाँ पर, और हम जैसे अगर ब्लॉगिंग करने जाते हैं तो हमारे साथ क्या क्या हो रहा है अभी मंडी में, क्योंकि पिछले साल वाली कोई बात नहीं रही है। तो नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब नहीं करो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिएगा। थैंक यू सो मच।